तो जैसे कि देख पा रहे हो फ्रेंड, ये है सी डी डिलक्स का टी सिस्टम, यानी कि टी सिस्टम है। और ये इधर के जो पड़े हैं कौन सेट कटोरियाँ पड़ी हैं, कौन सेट यानी कि बालेसर सेट। तो आज की फ्रेंड मैं ये बता रहा हूँ, जब कोई भी अगर आपकी गाड़ी में, किसी भी गाड़ी में, यानी कि 100 सीसी या 150 समथिंग हैंडल साउंड की प्रॉब्लम हो, तो आपको ये कौन सेट ज़रूर चेक करना है। और चेक करके उसको हमेशा चेंज कर देना। अगर आपकी गाड़ी 30 से 35 हज़ार किलोमीटर चल चुकी है गाड़ी, तो उसके हैंडल साउंड में दिक्कत है, यानी कि रनिंग टाइम में हैंडल प्रॉब्लम हो रही है, जब कभी ख़राब रास्ते पड़ती है गाड़ी तो हैंडल साउंड करती है, तो उस गाड़ी का आप कॉन्सेप्ट चेंज ज़रूर कर दें फ्रेंड, और आपकी गाड़ी का हैंडल स्मूथ हो जाएगा बिल्कुल। तो इसलिए आप फ्रेंड हैंडल साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व ज़रूर करें। उससे कई सारे फ़ायदे होते हैं, गाड़ी में स्मूथनेस आती है और भी कई सारी बातें होती हैं फ्रेंड।